हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू माय चैनल होम कुक सीक्रेट्स वंस अगेन। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत करते हैं। रंगों की बहार है और होली का त्यौहार है। जी हाँ फ्रेंड्स, होली बहुत ही नज़दीक आने वाली है। तो होली से पहले हम सभी मिठाइयाँ बनाना पसंद करते हैं, खाना पसंद करते हैं। होली हो या दिवाली, मिठाई सभी को बहुत पसंद आती है। और आज की जो हमारी रेसिपी वीडियो है, ये दिवाली और होली दोनों पे ही बहुत ज़्यादा फेमस होती है और बहुत ज़्यादा पसंद करी जाती है। तो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ में बनाना सीखते हैं गुजिया की रेसिपी। गुजिया को किस तरह से बनाया जाता है, अगर आप थोड़ी सी चीज़ों को बारीकी से ध्यान देंगे तो आप मार्केट से भी बेहतरीन गुजिया अपने घर में बना पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, समय ज़ाया करे बिना आइए देखते हैं हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। गुजिया को बनाने के लिए यहाँ पे हमने ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि 2 कप हमने मैदा का इस्तेमाल करना है। उसके बाद में हमने यहाँ पे 1.5 कप खोए का इस्तेमाल किया है। यह मावा मार्केट से लाया हुआ है और आप इसको कम और ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा फीलिंग की गुजिया पसंद है तो आप 1.5 कप मावा लीजिए, और अगर आप कम फीलिंग की पसंद करते हैं तो आप 1 कप मावा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे 1 कप चीनी का इस्तेमाल किया है, जिससे हम अपनी चाशनी बनाएंगे। आज हम आपको चाशनी वाली गुजिया बनाना सिखाने जा रहे हैं। आटे में मोहन डालने के लिए हमने यहाँ पे 1 कप देसी घी का इस्तेमाल किया है। ये देसी घी घर में ही निकाला हुआ है। अगर आप देसी घी घर में निकालने की विधि देखना चाहें तो इसका वीडियो भी हमारे चैनल पे है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी गिवन है। उसके बाद में हमने यहाँ पे पिसी हुई चीनी, जिसे खांड और बुरा भी कहा जाता है, इसका इस्तेमाल किया है। ये 1/4 कप चीनी है। उसके बाद में हमने यहाँ पे किशमिश और काजू को बारीक काट के ले लिया है। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के भी डाल सकते हैं। और उसके बाद हमने यहाँ पे बादाम को बारीक काट लिया है। फिर हम इस्तेमाल करेंगे ये 2 पिंच या 3 पिंच आप डाल सकते हैं, ये इलायची पाउडर है। स्टफिंग में इलायची पाउडर डालने से आपकी स्टफिंग में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं चिरौंजी। ये 2 से 3 चम्मच चिरौंजी का हमने इस्तेमाल किया है। उसके बाद में हम 1 बड़ा चम्मच इसमें मगज डालेंगे। मगज यानी कि खरबूजे के बीज, इसे डालने से हमारी स्टफिंग का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और उसके बाद में हमने ये बारीक डेसिकेटेड कोकोनट का इस्तेमाल किया है। ये 1 कप घिसा हुआ नारियल है। और फिर हमने अपनी गुजिया को डेकोरेट करने के लिए पिस्ता का इस्तेमाल किया है, जिसे हम फाइन स्लाइस करके डेकोरेट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले हम आटे का गुजिया का डो बना लेते हैं। और ये हमने चाशनी में डालने के लिए केसर का भी इस्तेमाल किया है। सबसे पहले हमने मैदा को एक बड़ी परात में निकाल लेना है और उसके बाद में हम देसी घी का मोहन डालेंगे। 1 किलो मैदा के अंदर हमें 150 ग्राम घी का मोहन देना होता है। तो हमने अंदाज अनुसार ये 250 ग्राम मैदा के अंदर 250 से 300 ग्राम मैदा के अंदर हमने 1 कप मोहन का इस्तेमाल करना है। अब हम इसे दोनों हाथों के बीच में मसलते हुए अच्छी तरह से आटे को मोहन के साथ में मिला लेंगे। और हमें सूजी की कंसिस्टेंसी का आटा चाहिए। जितना ज़्यादा मोहन मिलाएंगे उतनी आपकी गुजिया बहुत ही खस्ता और अच्छी बनेगी। अगर आपका मोहन कम होगा आटे के अंदर तो आपकी गुजिया पूड़ी की तरह पापड़ी बनके फूल जाएगी चारों तरफ से। इसीलिए आप मोहन डालने का खास ध्यान रखें। इस तरह से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका दरदरा आटा एकदम बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आटा हमारा अब आपस में अच्छे से जुड़ने लगा है। इसका मतलब हमारा आटा बिल्कुल सही, इसमें बिल्कुल मोहन सही पड़ा है। ये आटा आपस में एकदम जुड़ने लगा है। और अब हम इसमें गुनगुने पानी का इस्तेमाल करते हुए इस आटे को गूंद लेंगे। पानी बहुत हल्का हल्का डाल के गूंदेंगे, एकदम ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें। और इसका हमें टाइट आटा गूंदना है। ढीला आटा बिल्कुल नहीं गूंदेंगे, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा ढीला। इसे हमें एक स्टिफ आटा अच्छे से इसको बाइंड करके गूंदना है। पानी थोड़ा थोड़ा डालेंगे और गुनगुना पानी का ही इस्तेमाल करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी को हम डालते जाएंगे और इस तरह से हमने इस आटे को अच्छे से बाइंड कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा आटा अब तैयार है और ये ना ज़्यादा ढीला है ना ज़्यादा टाइट है। इस कंसिस्टेंसी का आपको आटा लगाना है। और इसके बाद में हमने आटे को फूलने के लिए रख देना है, जिसे हम एक
हल्के मामूली से गीले कॉटन के कपड़े से अच्छे से कवर करके इसको आधे घंटे के लिए अब हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारा आटा रेस्ट कर रहा है तब तक हम हमारी फिलिंग को तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग को बनाने के लिए सबसे पहले हम डेसिकेटेड कोकोनट को बिल्कुल लो फ्लेम पर 1 से 2 मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। आप चाहें तो इसे कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन हल्का सा इसका कलर बदलने से आपकी स्टफिंग थोड़ी गोल्डन ब्राउन दिखती है और बहुत ही अच्छी दिखती है। तो हम इसे हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा देर इसको नहीं भूनना है। पहले हम इसे भून लेंगे और इसके बाद में हम खोए को अच्छे से भूनेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे लगातार चलाते हुए हमने अब भून लिया है और अब ये बहुत ही क्रिस्पी और करारा हो गया है और बहुत ही खिला खिला इसका दाना हो गया है। तो अब हम इसे प्लेट में ठंडा होने के लिए रखेंगे। स्टफिंग सारी हमें ठंडी करके ही तैयार करनी है, किसी भी चीज़ को हम एकदम गर्म नहीं मिलाएंगे। और ये खोया और नारियल को भुनने का मेन हमारा पर्पस यही है कि इन दोनों चीज़ों में से मॉइस्चर एकदम ख़त्म हो जाए। मॉइस्चर ख़त्म होएगा तब तो फ्रेंड्स, ये देखिए अब ये खोया अच्छे से भून चुका है और अब हम इसका कलर भी बादामी हो चुका है। इसे भी हम स्टफिंग को हमारे प्लेट में ठंडा होने के लिए रखेंगे और बाकी चीज़ों को सब बूरा और ये इसमें तभी मिलाएंगे जब हमारा खोया एकदम से ठंडा हो जाएगा। तो देखिए, ये अब हमने खोए में और ये बूरे को हमने मिला लेना है। उससे पहले हम हमारा सूखा हुआ ड्राई मावा जिसे हमने भून लिया था उसके साथ में डेसिकेटेड कोकोनट को इस तरह से हम रब करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये हमने पहले से ही पूरा मिक्स कर लिया है स्टफिंग को। और अब हम इसमें डालेंगे पाउडर शुगर। जितना मीठा आप पसंद करें उतना आप इसमें डाल सकते हैं। ये हमने इसमें 1 कप पाउडर शुगर डाल दी है। और अब हम इसमें डालेंगे चिरौंजी। 1 से 2 चम्मच आप टेस्ट के अकॉर्डिंग मावा इसमें डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डाल रहे हैं ये बारीक कटा हुआ बादाम। अब इसमें डालेंगे किशमिश और काजू। और ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपके पास नहीं है तो इसमें कोई खास फर्क नहीं पड़ना है। ये हमने इसमें 1 चम्मच डाल दिया है मगज के बीज, खरबूजे के बीज। और अब हम इस स्टफिंग को अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे ये इलायची पाउडर और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। स्टफिंग अगर आपको ज़्यादा ड्राई लगे तो आप इसमें गरम किया हुआ 2-2.5 चम्मच देसी घी डाल सकते हैं, और जिससे आपकी ये स्टफिंग जो है अच्छी तरह से जुड़ जाएगी और बनने के बाद में बहुत अच्छा अंदर से इसमें टेस्ट और लुक भी आएगा। तो हमने इसमें घी डाल दिया है और अब हम इस स्टफिंग को बाइंड करके और गुंजिया के लिए पूरियाँ बेलना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अब हमारा आटा एकदम रेडी है और अब हम इसमें से थोड़ा सा आटा तोड़ के और इसको लंबा रोल बना लेंगे। रोल बना के हम इसमें से छोटे छोटे एक साइज के पेड़े अलग कर लेंगे। इस तरीके से हम इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड कर लेंगे और हम इसकी चपाती रोल करके फिर इसमें स्टफिंग भरेंगे। इस तरह से हमें सारे आटे के पेड़े बना लेने हैं। और अब हम इसको अच्छे से दोनों हाथों के बीच में रोल करते हुए इसको अच्छे से बेल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये पेड़े तैयार हैं और इन्हें हम बेल लेंगे। बेल के हमने इसको अच्छा बड़ा आकार कर लेना है और उसके बाद सेंटर में फिलिंग को भरते हुए हम इन गुंजिया को सील करेंगे। अगर आपको हाथ से इसको फिल करके सील करने की प्रैक्टिस है तो आप इसे हाथ से कर सकते हैं, और अगर आपको मोल्ड से पसंद है तो आप इसे मोल्ड से भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, जितने बड़े आकार की गुंजिया आप चाहते हैं उतने बड़े आकार का आप इस पूरी को बेल लीजिए। अब इसमें हम सेंटर में फिलिंग डालते हैं।
1 से 1.5 चम्मच फिलिंग का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जितने में आपको फोल्ड करके भरने में आसानी हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको सेंटर में लाएंगे और चारों तरफ हम इस पूड़ी के पानी को लगा के इसमें अच्छे से पानी को लगाएंगे, जिससे कि हम इसको सील कर दें तो उसके बाद तेल में जाके ये गुंजिया बिल्कुल भी खुल ना जाए। ये पानी का हाथ इसमें चारों तरफ लगा लिया है और यहाँ से उठाते हुए, सेंटर से उठाते हुए हम गुंजिया को एंड पॉइंट पे मिलाएंगे और अच्छी तरह से इसको दबाएंगे। ये इस तरह से हमने इसको प्रेस कर लिया है और अब हम यहाँ से एंड पॉइंट पे इसको प्रेस करेंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे और इसको फोल्ड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका डिज़ाइन ऐसे बनाना है। इसको एक बार और यहाँ पे अच्छे से उठाते हुए प्रेस करेंगे और फोल्ड करेंगे, फिर उठाएंगे, प्रेस करेंगे, फोल्ड करेंगे, एक बार फिर उठाएंगे, प्रेस करेंगे और फोल्ड करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनने लग रहा है। फिर से उठाएंगे, प्रेस करेंगे और फोल्ड करेंगे। इस तरह से आप गुंजिया का डिज़ाइन बना सकते हैं या डायरेक्ट आप इसमें सांचे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस तरह से हमें गुंजिया को पूरा ध्यान रखेंगे कि ये एजेस जो हैं ये अच्छी तरह से सील होने चाहिए। और इस तरह से उठाएंगे, प्रेस करेंगे, फोल्ड करेंगे, फिर उठाएंगे, चारों तरफ से इसको ये इस तरह से फ्लैट कर लेंगे, उठाएंगे, प्रेस करेंगे और फोल्ड करेंगे, फिर प्रेस करेंगे और फोल्ड करेंगे, प्रेस करेंगे, फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम इसको फाइनल एंड पॉइंट पर अच्छे से इसको लॉक कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी हाथ से गोंदी हुई गुंजिया बनके तैयार है और एक हम आपको स्टेंसिल से भी बना के बताएंगे। और इन गुंजिया को हम हैंकी से कवर करके रखेंगे ताकि तलने तक ये हमारी गुंजिया सूख ना जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, सांचे में डालने के लिए, सांचे में बनाने के लिए गुंजिया की चपाती हमने थोड़ी एक्स्ट्रा बड़ी लेनी है और अब हम इसे सांचे में सीधा बिल्कुल स्ट्रेट ऊपर रख देंगे। और अब हम इसमें एक तरफ में अपनी फिलिंग भर लेंगे। ये हमने इसमें 1 चम्मच जितनी फिलिंग भर ली है और अब हम इसमें चारों तरफ पानी लगाएंगे, जिससे ये एजेस एकदम सील हो जाने चाहिए। और अब हम इसे हल्के हाथ से फोल्ड करते हुए प्रेस कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसे हल्के हाथ से प्रेस करेंगे और जो एक्स्ट्रा फिलिंग की है डो, हम इसको अलग कर लेंगे। इसमें बनाना आसान भी है और ये लेस टाइम कंज्यूमिंग भी है। बस आपको सांचे में बनाने के लिए अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए। अच्छे से दबाएंगे, किनारे बिल्कुल भी खुल ना जाएं, इसीलिए आप ध्यान रखें, इसको प्रेस अच्छे से करना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे खोल लेंगे, हल्के हाथ से इसे खोलेंगे। और ये एक्स्ट्रा डो को हम इसमें हल्के हाथ से अलग कर देंगे और यहाँ पे अच्छे से प्रेस करते हुए इस गुंजिया को निकाल के और हाथों की मदद से इसे एक बार हल्के से दबा लेंगे। इस तरह से ये हमारी सांचे वाली गुंजिया भी बनके तैयार है। और हम इसमें अब सांचे वाली 1-2 ही बनाएंगे और बाकी की हम हाथ से ही बना के तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने सभी गुंजिया को बना के तैयार कर लेना है और उसके बाद में हम इसको डीप फ्राई करने के लिए रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये तेल हमारा हमने तलने के लिए देसी घी लिया है और इसे आप तेल में भी तल सकते हैं, रिफाइंड में भी तला जा सकता है। हमने यहाँ पे ये देसी घी को कर लिया है मीडियम हॉट पैन के अंदर और अब हमारा तेल तैयार है और हल्के हाथ से हम इन गुंजिया को इसमें डीप फ्राई होने देंगे। लगभग एक बार में 5 से 6 गुंजिया ही डालेंगे, एकदम ज़्यादा गुंजिया नहीं डालेंगे। और इनको तलने में थोड़ा सा वक्त लगता है और इन्हें तेज़ आंच पे कभी नहीं तलेंगे, ये खस्ता बन के तैयार होंगी, इसीलिए हमें इन्हें हल्की फ्लेम पर ही इस तरह से तलने के लिए छोड़ना होगा। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे फ्रेंड्स और इसी तरह से हम अपनी सभी गुंजिया को तल लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, गुंजिया हमारी तलकर एकदम तैयार है और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही खस्ता बनी है, अंदर से नरम है। तो चलिए दोस्तों, गुंजिया को डिप करने के लिए अब हम चाशनी को तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चाशनी को बनाने के लिए हमने पैन को हॉट कर लेना है और इसके अंदर हम ये 1 कप चीनी डालेंगे और इसके साथ में हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये हमने 1 गिलास पानी डाल दिया है और अब हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। इसको चलाना नहीं छोड़ेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये शुगर जो है ये कैरमलाइज भी हो सकती है। और इसमें चाशनी में हम केसर की कलियां डालेंगे, जिससे कि हमारी चाशनी को अच्छा लेमन कलर मिले और हमारी गुंजिया पर भी अच्छी कोटिंग आए। तो इसमें हमने ये केसर डाल दिया है और इसे चलाते हुए हमें 1 तार की चाशनी तैयार करनी है। तो इसे हम उबाल आने तक अच्छे से चला लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारी चाशनी अब बन के तैयार है और चाशनी को टेस्ट करने के लिए आप थोड़ा सा इसे चाशनी को ठंडा होने दें स्पून पर और उसके बाद चाशनी को टच करके देखें और ये इसमें तार बन रही है, तो इसका मतलब हमारी चाशनी एकदम तैयार है। अब हम चाशनी को एक तरफ कर देंगे और एक एक करके हम अपनी सारी गुंजिया इसके अंदर डिप करके कोट करके निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब एक एक करके हम इन सभी गुंजियों को इसमें डिप कर लेंगे और डिप करके पैन को थोड़ा टिल्ट करके इसमें चारों तरफ अच्छे से कोटिंग कर लेंगे और इसको एक अच्छे से बटर पेपर पे निकाल लेंगे या जाली स्टैंड पे नीचे बाउल लगा के इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गुंजिया बनकर अब एकदम तैयार है और हमने यहाँ पे एक गुंजिया को ब्रेक करके भी रखा है, जिससे कि हम आपको दिखा सकें। गुंजिया के अंदर का जो मावा है ये तलने के बाद में एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है और ये बहुत ही अच्छी फीलिंग बनी है, बहुत डिलीशियस स्टफिंग बनी है। और इसी तरह से आप हमारे साथ और वीडियोज़ के लिए भी बने रहें और होली का त्यौहार आप सभी के लिए मंगलमयी हो। हैप्पी होली टू ऑल माई व्यूअर्स, माई फ्रेंड्स, माई सब्सक्राइबर्स। और आपको हमारा गुंजिया का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और होम कुक सीक्रेट्स को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स में भी हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो इसी प्रकार आगे भी वीडियोस देखने के लिए हमारे साथ में बने रहें। मिलते हैं एक नए वीडियो में अगली बार, तब तक के लिए धन्यवाद।